प्रजापुता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के संस्थापक दादा लेखराज जी आज जरूर उनकी आत्मा को शांति होती होगी कि जिस विचार को उन्होंने संस्थागत रूप दिया और स्त्री शक्ति के माध्यम से उसे आगे बढ़ाया उस आंदोलन को आज 80 वर्ष हो रहे हैं हमारे देश में 80 वर्ष का एक विशेष महत्व माना जाता है दुनिया में 25 साल 50 साल 75 साल 100 साल ये तो मनाए जाते हैं लेकिन भारत में अस्सी साल का एक विशेष महत्व है और जब किसी व्यक्ति के जीवन में या संस्था के जीवन में अस्सी साल होते हैं मतलब कि वो सहस्त्र चंद्र दर्शन का पर्व होता है ब्रह्मा कुमारी विश्वविद्यालय दादा लेखराज जी के प्रयत्नों से प्रारंभ हुआ ब्रह्मा कुमारी आंदोलन उस तो सहस्त्र चंद्र दर्शन की वेला पर है तब विश्व की पूरी मानव जात को शीतलता प्रदान करने का उसका प्रयास इस अवसर से नई ऊर्जा पाकर के आगे बढ़ेगा गत वर्ष दादी जानकी जी ने शताब्दी पूरी की एक सौ वर्ष की और आज भी एक कर्मयोगी की तरह समय देकर के हम सबको आशीर्वाद दे रही हैं मैं दादी जी को यहां से प्रणाम करता हूं आप लोगों के बीच मुझे कई बार आने का अवसर मिला है आप सबका मुझ पर अपार स्नेह रहा है एक उच्च विचार के साथ संस्था के जीवन में अस्सी साल कम समय नहीं होता आज विश्व की जो स्थिति है मानव का जो स्वभाव बनता जा रहा है उसमें कोई भी संगठन या व्यवस्था दस साल पंद्रह साल बीस साल के बाद बिखराव शुरू हो जाता है गट बन जाते हैं ग्रुप बन जाते हैं एक में से दस संस्थाएं पैदा हो जाती है। दादा लेखा जी की कमाल रही 80 साल के बाद भी जिन आदर्शों मूल्यों को लेकर के ब्रह्मा कुमारी विश्वविद्यालय ब्रह्मा कुमारी आंदोलन को चलाया नारी शक्ति को प्राधान्य देते हुए चलाया और वह आज भी उतने ही मनोयोग से उतनी ही करबटता से उतनी ही एकजुटता के साथ विश्व भर में अपना संदेश दे रहे हैं लाखों कार्यकर्ताओं की श्रृंखला तैयार की है ब्रह्मा कुमार एवं ब्रह्मा कुमारी भारत के आध्यात्म के संदेश को विश्व में पहुंचा रहे हैं आप सब बधाई के पात्र हैं आप सबका मैं अभिनंदन करता हूं मेरा है रहा है कि आप लोगों के बीच कई बार आने का मुझे मौका मिला है आपके चिंतन को समझने का मैंने प्रयास भी किया है और एक अच्छा सानिध्य भी मुझे आप लोगों का मिला है प्रकाश के माध्यम से आपने सबने अभिवादन किया मैं आप सबको देख रहा हूं जिस प्रकार से आपने टॉर्च जला करके प्रकाश फलाने का प्रयास किया सचमुच में तो दादा लेखराज जी ने और आज दादी जी के नेतृत्व में हम ज्ञान के प्रकाश को पूरे विश्व भर में फैलाने के प्रयास कर रहे हैं ब्रह्मा कुमारी के माध्यम से ये जो कि निरंतर प्रयास चला और भारत की विशेषता रही यही देश है जिसने विश्व को नंगे की चोट पर कहा है ईश्वर एक कि आज शांतिवन में आपने एक सोलार प्रोजेक्ट का प्रारंभ किया है मैंने आपकी शांतिवन से जुड़े अस्पताल का भी भूताल में मुझे आने का अवसर मिला था और गरीबों की कैसी सेवा हो रही है मैंने अपनी आंखों से देखा था आप जब सोलार एनर्जी के लिए कर रहे हैं। और मुझे याद है वहां आबू रोड पर आपका जो एक प्रकार से गतिविधि का केंद्र है उसको तो कई वर्षों पहले आपने सोलर एनर्जी से चलाने का कुछ समय निर्णय किया था जब दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग की इतनी चर्चा नहीं होती तब आपने किया तो इसलिए आप लोग कितने दीर्घ दृष्टि से काम करते हैं इसका यह है उदाहरण और मुझे विश्वास है कि आपके मार्गदर्शन मा, में देश में एक ऐसी ऊर्जा क्रांति आ रही है मानव जीवन में एक ऐसी ऊर्जा क्रांति आ रही है हम साफ देख रहे हैं कि प्रकृति में सौर ऊर्जा का जितना महत्व है उतना ही व्यक्तित्व में सौर्य ऊर्जा का और जब ओज हो तेज हो सामर्थ्य हो संकल्प हो तो व्यक्ति चोर नई ऊंचाइयों को पार करता है आज आप तीन मेगावोट सोलार एनर्जी आबू जैसे स्थान पर यह प्रयास बहुत ही प्रेरक बनेगा ऐसा मेरा विश्वास है और आज शांतिवन भी इस सौर ऊर्जा के साथ जुड़ रहा है ये प्रकृति की रक्षा का काम है शांतिवन में सोलर प्लांट से एक दिन में अड़तीस हजार से ज्यादा लोगों का भोजन बनना संभव होगा ये अपने आप में प्रकृति की रक्षा के लिए कितना बड़ा काम कर रहे हैं आपके द्वारा सोलर लाइटिंग सिस्टम सोलार कुकिंग बॉक्सिस भी घर घर पहुंचाने का एक बड़ा आंदोलन चल रहा है तो एक बहुत बड़ा बदलाव समाज में लाने का प्रयास आपके द्वारा हो रहा है सिर्फ आध्यात्मिक बातें नहीं लेकिन प्रकृति प्रकृति के साथ जी करके गरीब से गरीब के व्यक्ति के जीवन में कैसे बदलाव लाया जा सकता है उसकी दिशा में प्रयास किया भारत भी दुनिया जिस संकट से जूझ रही है ग्लोबल वार्मिंग से उसमें दुनिया के लिए भारत किस प्रकार से काम आ सकता है इस काम में आप भी जुड़े हैं मैं आपका बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं और वैसे भी आप प्रकृति की रक्षा के लिए अनेक काम भी कर रहे हैं उससे भी बहुत लाभ मिलेगा उससे भी फायदा मिलेगा हमारे शास्त्रों ने हमें प्रकृति का शोषण करने का हक हाँ नहीं दिया एक्सप्लोटेशन ऑफ द नेचर यह हमारे यहां क्राइम माना गया हमें मिल्किंग ऑफ द नेचर प्रकृति का दोहन करने का ही हक हाँ है और उस काम को करने में आपका प्रयास जरूर काम आएगा ब्रह्मा कुमारी संस्था का मंत्र एक ईश्वर एक विश्व परिवार ब्रह्मा कुमारी आंदोलन में ब्रह्मा कुमार तो है ही है लेकिन ब्रह्मा कुमारी बहुत सक्रिय है एक ऐसा संगठन है जिसमें महिलाओं की संख्या ज्यादा है सक्रिय भूमिका भी महिलाओं की आज मुझे फिर से आपके बीच में आने का अवसर मिला है प्रकृति की रक्षा मातृशक्ति की रक्षा बालकों की जिंदगी में बदलाव लाने का प्रयास ये सारी बातें अपने आप में एक बहुत बड़ी अमानत के रूप में है और मैं आपसे आपके बीच आया आपका ये समागम दुनिया के सभी देशों से जब लोग आए हैं तब भारत के इस महान चिंतन का विचार लेकर के जाएंगे ज्ञान जा का प्रकाश दूर पहुंचेगा मानव कल्याण के लिए काम आएगा और दादा लेखराज जी ने जो काम को आरंभ किया था आपके प्रयत्नों से उसको एक नई ऊर्जा मिलेगी सौ वर्ष के बावजूद भी इतना कठोर परिश्रम दादी का जीवन नई पीढ़ी को प्रेरणा देता रहेगा एक नई ऊर्जा के साथ लोगों को काम करने की ताकत मिलती रहेगी और जब स्वच्छ भारत अभियान में चला रहा था तो दादी जी हमारी एम्बेसडर रही दादी जी ने ब्रह्मा कुमारियों के द्वारा स्वच्छता तो अभियान को बल दिया आपसे परिणाम मिलने की संभावना है मैं फिर एक बार भर से आए हुए सभी महानुभावों का हृदय से स्वागत करता हूं और ये ज्ञान का प्रकाश सब दूर फैलाने में आपका भी योगदान मिलता रहे आप सबके बीच आने का मुझे मौका मिला मैं आपका बहुत बहुत तो आभारी हूं आप सबको मेरी तरफ से होम शांति होम शांति होम शांति